देखिए मेरे मिट्ठू कैसे खाना खिलाता है इन लोग को। खुद खाता है पहले, इसके बाद इन लोग के मुंह पे खिलाता है। मिट्ठू, प्रणाम कैसे किया जाता है मिट्ठू? यहाँ के बता दो। ऐसे करते हैं मिट्ठू? प्रणाम कैसे करते हैं मिट्ठू? बताओ मिट्ठू, यहाँ बता दो। बताओ मिट्ठू। मिट्ठू बताओ। जो बल्लू आ रहा है। नहीं, मेरा मिट्ठू कितना प्यारा है। यहाँ बताओ, यहाँ। ये देखिए ऐसे करता है। चलो हो गया, जाओ उन लोगों को खाना खिलाने जाओ। जाओ जाओ मिट्ठू। मिट्ठू बोलो, मिट्ठू। मिट्ठू बोलो। मिट्ठू बोलो। ए मिट्ठू। दीदी कैसे बोलते हो? दीदी दीदी। मेरा मिट्ठू अभी पता नहीं क्या क्या बोल रहा है, बहुत कुछ बोल रहा है मेरा मिट्ठू। मिट्ठू, मिट्ठू बोलो, क्या क्या बोल रहा था? मिट्ठू बोलो। इसके पास आ जाते तो कुछ भी नहीं बोलता है, बस देखता रहता है हमें। मिट्ठू बोलो, मिट्ठू। क्या क्या बोल रहा था? बोलो बोलो मिट्ठू। नहीं बोलना है, बोलना नहीं है मिट्ठू को। अभी एकदम शांत हो गया, बहुत कुछ बोल रहा था। मिट्टू दीदी और पता नहीं क्या क्या बोल रहा था। मिट्टू बोलो, बोल दो मिट्टू। नहीं बोलना है मिट्टू। मिट्टू बोलो।
मीठू मीठू बोलो। तुम बोलो, बोलो मीठू मीठू। कहाँ जाना मिठू को? मिठू को कहाँ जाना है? क्या है? हाँ? क्या है मिठू? मिठू मिठू। देखिए पैरोट्स कैसे खिलाते हैं अपने बच्चों को खाना। खुद खाते हैं पहले, इसके बाद अपने पेट से निकाल निकाल कर खिलाते हैं। ये खिला रहा है कुछ न कुछ, ये खिला रहा है। अभी चावल खाया था ये, एक एक करके सबको खिला रहा है। अभी खुद खा रहा है ये, इसके बाद खाकर उन लोग को खिलाएगा। वैसे मैं इन लोग को खिला दी हूँ। देखिए वहाँ से उठाया और तुरंत उसको खिला दिया। अब इसके पास नहीं है तो ये आ रहा है फिर से खाने। ये देखिए वहाँ पे गिरा पड़ा हुआ खा रहा है। वैसे इसको यहाँ पे दिए हुए हैं तो खा रहा है। अभी देखिए जस्ट खाएगा और तुरंत खिलाएगा इन लोग को। देखिएगा ना, खाया और इधर जाकर इसको खिला देगा। देखिए खा खा कर इन लोग को खिलाता है। मस्त है मेरे मिठू बड़कू। मिठू